हेलो गाइस, हमने ये छोटी सी शहतूत की डंडी लगाई थी। इस पे देख सकते हैं शहतूत आने चालू हो गए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं बड़े बड़े शहतूत आने चालू हो चुके हैं और अभी थोड़े दिनों में इस पे शहतूत भी आने लगेंगे। अभी तो बहुत शहतूत आ चुके हैं इस पे और ये उग जाएंगे। तो आप हमारी वीडियो पे लाइक सब्सक्राइब करना। हमारे चैनल एकदम ज़्यादा लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हैं आप लोग। ओके गाइस। देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा हो गए हैं। ऊपर भी 10-11 उग गए हैं। यहाँ देख सकते हैं 11 ऊपर इतने सारे उग गए। यहाँ ऊपर भी इतने सारे उग चुके हैं। आप